हेलो दोस्तों, तो आज हम ट्राई करेंगे डोमिनोज के गार्लिक ब्रेड के साथ वियर्ड चैलेंज। तो मैंने ये गार्लिक ब्रेड मंगाया था दोस्तों, जिसका कॉस्ट है दोस्तों 109 रुपीज़। तो मैंने चीज़ी डिब्बी मंगाई थी, बट मैं जो वियर्ड चैलेंज करने वाला हर्शीज चॉकलेट सिरप के साथ इसको खाने वाला हूँ दोस्तों। तो चलो अभी मैंने इस पे चॉकलेट सिरप तो डाल दिया, अभी टेस्ट करेंगे दोस्तों। तो मुझे ना ये टेस्ट में अच्छा लग रहा था, मतलब कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। तो मैं ये कॉम्बिनेशन को रेट करूँगा दोस्तों 8 आउट ऑफ 10। तो बढ़िया लगा, मतलब जो वियर्ड नहीं लगा, बिकॉज ब्रेड जो था ब्रेड नॉर्मल था और इतना हाई पावर नहीं रहता है डोमिनोज के गार्लिक ब्रेड में गार्लिक का। तो अच्छा था, डिसेंट कॉम्बिनेशन था।